अब ले लिए काफ़ी चने, आलू लेंगे भी हम लोग, तेल, जीरा और कुछ अभी चटक नहीं जाए कूटा हुआ गरम मसाला, दालचीनी और बड़ी Good morning, sun. How are you? Skies above. Geez, great to be alive in love. इसका कलर चेंज होने लगे तब इसमें हमें मिक्स करना है। ये हमारा ये मसाला है, छोले मसाले हैं, इसमें धनिया पाउडर है और नमक है और ये लाल मिर्च है। Good morning, sun. How are you? Skies above. Geez, great to be alive in love. ये टमाटर पानी छोड़ दीजिए, फिर छोले को इसमें डालेंगे और इसमें चाय का पानी भी डाल देंगे। उसके बाद हमारा इसका कुछ ऐसा दिखेगा। फिर थोड़ा सा कसूरी मेथी लेंगे और डाल देंगे। उसके बाद खा पियो करो।